Hi guys, this is Chunnu Sahni. Guys, I'm going to say about the BMW. Guys, ये लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाया था, तो गाइस इसका जो ड्राइव बेल्ट है उसकी डैम्पर पुल्ली में नॉइज़ था, तो जो क्रैंक शाफ्ट पुल्ली में नॉइज़ था अभी तो आ गया गाइस। इससे जर्मनी कार का गाइस इमीडिएट पार्ट तो नहीं मिलता, उसमें टाइम लगता है। तो गाइस इसके लिए एक साथ तो मैं वीडियो नहीं बना सकता हूँ, क्योंकि पार्ट अवेलेबल कराने में टाइम लग जाता है गाइस। तो अभी आ गया, मैं दिखाता हूँ आपको गाइस। ये अभी नया पुल्ली मंगाया हूँ, न्यू वन पुल्ली है, ये आप देख सकते हैं। और ये यूना है, ये ओल्ड पुल्ली है। तो गाइस ये पुल्ली में नॉइज़ था, ये आपको दिखाऊंगा। बेसिकली यहाँ से जो इसका सिलिकॉन है यहाँ से जॉइंट छोड़ देता है और वहाँ पे नॉइज़ जनरेट हो जाता है गाइस। तो अब बताऊंगा ये कुछ यहाँ पे बॉक्स पे ये BMW लिखा हुआ है यहाँ पे गाइस, देखेंगे बॉक्स के ऊपर, और कुछ स्टोलियन बॉक्स के ऊपर नाम है इसका, मेक है। तो गाइस इसमें अभी बेल्ट भी मैं मंगा लिया हूँ, और ये आपको दिखाऊंगा। BMW में बेल्ट दोनों साइड से ड्राई होता है गाइस, ये देखेंगे इधर भी है और इसके पीछे बाजू में भी है। इसमें कुछ उल्टा सीधा नहीं आता गाइस, ये लाइन है दोनों बाजू आता है BMW में। तो रिप्लेस करूँगा गाइस और नॉइज़ सॉर्ट आउट करके बताऊँगा। नज़दीक आ जाए, नज़दीक एक पुल्ली बाजू में है। नंबर लिखिए। तो गाइस अभी पुल्ली तो मैं रिप्लेस किया हूँ, अभी टाइट कर दिया हूँ, पुल्ली रिप्लेस हो गया। अभी ट्राइबल लगाऊंगा और कुछ पाइप निकाला हूँ, पाइप सब अटैच करूँगा, सब फिक्सिंग करूँगा और स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो गाइस अभी नॉइज़ सॉर्ट आउट कर दिया हूँ, अभी नॉइज़ ख़त्म हो गया, पुल्ली रिप्लेस किया हूँ।
गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। हमारा इंडियन और इम्पोर्टेड, मोस्टली इम्पोर्टेड गाड़ी जर्मनी और जैपनीज गाड़ियों का मैं काम करते रहता हूँ। तो ये अभी आपको दिखाया, और मेरा लास्ट वीडियो देखो जिसमें बहुत सारा नॉइज़ था, खड़ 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 नॉइज़ जनरेट हो रहा था। तो रिपोर्ट मैंने बनाया कि फुल्ली रिप्लेस करेंगे तो नॉइज़ शॉर्ट आउट हो जाएगा गाइस। तो ये बेल्ट है, और आपको फुल्ली भी दिखाता हूँ। तो भाई ये आज स्टार्ट कर। तो भाई ये ओल्ड पुल्ली है, ये पुल्ली फॉल्टी था, इसमें नॉइज़ आ रहा था। BMW में मोस्टली ये इशू आते रहता है, तो ये चीज़ नोटिस कर लेगा। नहीं तो इसका जो नॉइज़ आ रहा था, बहुत लोग क्या करेंगे, इसका इंजन डाउन कर देंगे, लेकिन भाई इसका इंजन डाउन करने की ज़रूरत नहीं। इंजेक्टर क्लीनर इसका जो नॉइज़ है, इंजेक्टर कैसा नॉइज़ मारता है या कनेक्टिंग बेरिंग गया रहता है, वैसा नॉइज़ इसका जनरेट होता है। तो अभी मैं रिप्लेस कर दिया हूँ गाइस। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो। सब्सक्राइब द चैनल, प्रेस द बेल आइकन बटन गाइस। गाड़ी बंद कर। स्टार्ट कर। रेस कर। बस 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 बस, ज़्यादा रेस मत कर, क्योंकि पाइप निकला हुआ है पानी वानी का। तो अभी बंद कर दे।